ओम नमः शिवाय, वेलकम बैक टू द चैनल। आज है G32। तो सुबह नहा धो के मैं हूँ स्कूल के लिए रेडी। स्कूल से आने के बाद मैंने करा था हेयर वॉश, तो अब मैं खाना खा के सो जाऊँगी। उसके बाद मैं गई ट्यूशन से आने के बाद मैंने खाए गर्मा गर्म चीले, और अब मैं खाऊंगी अपनी मेडिसिन जो मैं दिन में खाना भूल गई थी एक्चुअली। फिर उसके बाद मैंने अपने हाथ में लगाई मूव, क्योंकि आज मैंने स्कूल में खेला था वॉलीबॉल, तो मेरा हाथ दुख रहा था थोड़ा बहुत। इससे पहले वो और हो जाता, तो मैंने उसे ठीक कर दिया मतलब। और फिर मैंने हाथ में लगाई गरम पट्टी, और ये सब होने के बाद मैंने करी थोड़ी देर पढ़ाई करने के बाद मैंने खाना खाया, और अब मैं खाऊंगी अपनी मेडिसिन। कोई नहीं यार, खाना तो पड़ेगा ही। सो दैट्स इट फॉर टुडेज व्लॉग। डू लाइक एंड सब्सक्राइब।